साहब ये बच्चे की छाती में से खड़ खड़ की आवाज आ रही, हफ्ते भर से आ रही जी। अच्छा, कुछ ऐसे नुस्खे बताओ जी जो परमानेंटली ठीक हो जाए। ठीक है। मेरे पास आजकल ऐसे काफी सारे बच्चे आ रहे हैं। बच्चा 7 साल का है, 2 साल के, 5 साल के, 7 साल के, जिनके छाती में से आवाज आ रही है आजकल। एक तो रात को 12 बजे के बाद पंखे ना चलें, रात को 9-10 बजे मच्छरदानी लगा के सुनाएं बच्चे को। कच्चे बनियान में सोए बच्चा कोई बात नहीं, लेकिन पंखे चला के ढक ढक के सुनाएंगे, कपड़े पहना के सुनाएंगे, उससे गर्म शरद होती है। हमारी नाक का पानी, मुंह की लार, थूक जो है, गले में सांस की नलियों में जो पानी है, ये सब जम जाते हैं, गाढ़े हो जाते हैं, इनमें बैक्टीरिया के चिपक जाते हैं, फिर इसकी फिल्म की जो आवाज आती रहती है, जो फिल्म बन जाती है। उसके अलावा खाने में शुगर वाला और फैट वाला खाना ज्यादा ना दे, उससे बलगम बनती है, ऐसा आयुर्वेद कहता है। कड़वा खाना देंगे, लौकी तोरी सब्जी, खिचड़ी, दलिया, रोटी, मूंग की दाल, ऐसा खाना देंगे तो वो सफाई करेगा, झाड़ू लगाएगा, अंदर से झिल्लियां साफ रहेंगी। अगर शुगर और फैट देंगे, ज्यादा चावल, ज्यादा आलू, ज्यादा फल, ज्यादा दूध, दही, इनसे बलगम ज्यादा बनेगी, इसका ध्यान रखें। एक सुबह शाम 3-3, 4-4 किलोमीटर की दौड़ लगा के आए बच्चा, सुबह योगा करे, 3-4 किलोमीटर सुबह दौड़ लगा के आए, 3-4 किलोमीटर शाम को सैर करके आए, फिर ये बलगम नहीं बनेगी। नहीं तो दवाई भी चलती रहती है, बलगम भी नहीं ठीक होती।